हेलो दोस्तों, क्या आपने इस खूबसूरत पक्षी को गौर से देखा है? यह है स्पॉटेड डव, एक बेहद खूबसूरत और आम भारतीय पक्षी। इसकी गर्दन पर काले और सफ़ेद धब्बों वाला पैटर्न इसकी अलग खास पहचान है। इसे अक्सर शहरों, गांवों, खेतों और बगीचों के आसपास देखा जा सकता है। प्रकृति के ऐसे ही खूबसूरत पलों के लिए हमसे जुड़े रहिए।